ये है एप्पल का लेटेस्ट फोन, लेकिन आज मैं देखने वाला हूँ कितना मुश्किल है एप्पल का सबसे पहला फोन बनाने में। सबसे पहले मुझे देखना था कि ये पुरानी दिखता कैसा है। हाँ ऑब्वियसली ये मुझे अमेज़न पे तो नहीं मिलने वाला था, इसीलिए गूगल पे बहुत ढूंढने के बाद फाइनली मुझे ये पुरानी मिल ही गया। अब बस इसको बनाना था, लेकिन एक प्रॉब्लम है, इसका साइज इतना छोटा है कि इसको बनाना इतना भी इजी नहीं है जितना मैं सोच रहा था। इसका साइज मेरे एक हाथ से भी छोटा है, लेकिन बस इसका साइज ही छोटा है, प्राइस नहीं, क्योंकि जब ये लॉन्च हुआ था इसका प्राइस था $499। हाँ वो अलग बात है, $1 लॉलीपॉप खाने के लिए छोड़ दिया था। पर जो भी हो, ये फोन लॉन्च हुआ था आज से 18 साल पहले 2007 में, और यही था एप्पल का फर्स्ट फोन, iPhone 1।